दिन गुजारने के लिए बड़े बड़े घर नहीं, बस माथे पे एक छोटा सा छत मिल जाए तो काफी है। और प्यार जताने के लिए गर्लफ्रेंड नहीं है, इट्स ओके, बस माँ का प्यार मिल जाए तो काफी है। कि प्यार जताने के लिए गर्लफ्रेंड नहीं है, इट्स डबल ओके, बस माँ का प्यार मिल जाए तो काफी है। और फिक्र न हम कामयाबी का और ना ही चैलेंजों का करते हैं, कि और फिक्र न हम कामयाबी का और ना ही चैलेंजों का करते हैं, बस सिर पर बाप का हाथ रहे तो काफी है।